हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है गिकी सोमो यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ सिम्पेक्स 691 का अनबॉक्सिंग, जो कि एक ट्राइपॉड है। और इस ट्राइपॉड को मैं अपने अगले वीडियोस में इस्तेमाल करने वाला हूँ। ये काफ़ी बढ़िया ट्राइपॉड है। इसका प्राइस करीब करीब 2900 के रुपये के आसपास है। तो अभी इतना ही प्राइस चल रहा है, कभी कभी इसका प्राइस गिर भी जाता है, तो आप देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। जैसे कि मैं आप देख सकते हो कि मैंने इसे स्नैपडील से मंगवाया है। और इसका जो पैकेजिंग है, स्नैपडील का पैकेजिंग बहुत अच्छा होता है। पर हाँ, इसका जो टाइम है आने का, वो बहुत ज़्यादा लग जाता है। ये थोड़ी बुरी बात है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो, ये काफ़ी बड़ा यूनिट है। तो ये ट्राइपॉड ऑलमोस्ट 9 फीट 9 फीट के आसपास है, चला जाएगा, पता नहीं कितना जाएगा। 6 फीट तो कम से कम होगा ही होगा। जैसे कि दोस्तों ये देखिए, ये मेरा ट्राइपॉड है। ये मेरा ट्राइपॉड है, जो कि काफ़ी बढ़िया ट्राइपॉड है। सिम्पेक्स का फोटो एंड वीडियो ट्राइपॉड। तो जैसे कि देख सकते हैं आप, यहाँ पे मॉडल नंबर लिखा लिखा गया है VCT691RM। और यहाँ पे प्राइस कितनी लिखी गई है देखते हैं। नहीं, यहाँ पे कोई प्राइस वगैरह नहीं है। तो यहाँ पे आप ट्राइपॉड का इमेज देख सकते हो कैसा दिखता है ये। तो चलिए दोस्तों, बाकी का चीज़ को हम अनबॉक्स कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों ये आप देख सकते हो, कुछ बफर टाइप का चीज़ है, जैसे कि ये जो जमीन पे ये अच्छे से ग्रिप हो सके। तो ये आप इस्तेमाल कर भी सकते हो, अगर इसमें भी रबर शायद दिया गया होगा, देखते हैं। वाह, इसके अंदर एक बैग भी आता है। जैसे कि दोस्तों आप देखिए, इसमें एक बैग भी आता है। तो अच्छा चीज़ है, इसे आप कहीं पे कैरी भी कर सकते हो। तो बैग को भी हम ओपन करेंगे। और ये देखिए हमारा ट्राइपॉड। ये देखिए। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि ये कैसा होता है ट्राइपॉड। ये टाइप कैसे हो रहा है काम। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने अपना जो ट्राइपॉड है वो मैंने यहाँ पे सेटअप किया है। तो आप इसे ऐसे घुमा सकते हो, ये बहुत ही स्मूथ मूव करता है। और अगर मैं इसका बात करूँ इसकी नॉब वगैरह का, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक नॉब है, जिससे आप इसे अप डाउन कर सकते हो। इसे टाइट करने से आपको यह अप डाउन नहीं होगा। और ये जो नॉब है, इससे आप इसे देखते क्या होता है इससे। ये रोटेट होना बंद हो जाता है अगर इसे आप टाइट कर देते हो। तो फिर इसे अभी लूज करोगे तो ये रोटेट होने लगेगा। और अगर आप इस नॉब को लूज करते हो, तो आप इस चीज को घुमा के इसे आप कर सकते हो। और फिर आप जब ये उठ जाए, जैसे कि आप इतना इसे उठा सकते हो, फिर आप इसे लॉक कर दो। और भी इसे आप ऊंचाई तक ले जा सकते हो, जैसे कि 8-9 फीट तक तो इसे आराम से ऊंचाई तक ले जा सकते हो। इसके लिए आपको जो करना होगा वो है कि यहाँ पे जो लॉक्स वगैरह है, इसे खोलना है। ये देखिए, ये बाहर आ जाता है, देख रहे हो। फिर इस तरह से ही बाकी का नॉब्स भी खुल जाता है। तो मैं इसे भी लगा देता हूँ, मुझे इतना ज़रूरत नहीं है। ठीक है। तो ओके। तो ये अब लग चुका है, और मैं इसे अब डाउन भी करने वाला हूँ। और फिर मैं इसे अटकने वाला हूँ। ओके। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैं अपना कैमरा माउंट करने वाला हूँ। तो मेरे पास जो कैमरा है वो कैनन का 700D है, जैसे कि आप लोग जानते ही हो। तो उस कैमरा को मैं यहाँ पे माउंट करने वाला हूँ। और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसा दिखता है। तो चलिए, पहले इसे मैं खोल लेता हूँ, आपके सामने ही खोलूंगा। ऐसे कर दीजिए, फिर ये ऐसे। जैसे कि आप देख सकते हो कि ये चीज़ निकल गया है। ये जो चीज़ है, ये निकल गया है यहाँ से। तो इसे फोकस कर लेते हैं। ओके। तो ये जो चीज़ है ये निकल चुका है, और ये कैमरा इससे लगेगा यहाँ पे। इस चीज़ से कैमरा आपका यहाँ पे लग जाएगा।
फिर से फोकस हट गया। ओके, यहाँ पे कैमरा लग जाएगा और ये कैमरा को लॉक करेगा ये चीज, ये देखिए। ओके, तो अब मैं आपको यहाँ पे कैमरा लगा के दिखाता हूँ, फिर मैं आपको वीडियो में आगे बढ़ेंगे। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे अपना कैमरा माउंट कर लिया है। तो ये कैमरा के ऊपर लाइट वगैरह है और मेरा रूम तो आप देख ही सकते हो। और ये मैंने ये ट्राइपॉड के ऊपर माउंट कर लिया है और ये काफ़ी अच्छे से काम करता है। तो चलिए दोस्तों, मैं माइक को रखता हूँ साइड में और कि मैं हाथ में माइक पकड़ा हुआ हूँ। ओके, तो अब जैसे कि आप देख सकते हो कि ये कैमरा है और ये आप ऐसे आराम से इसे मूव वगैरह करवा सकते हो, जैसे कि आप देख रहे हो। और मैं इसे घुमा के उठा भी सकता हूँ, ऐसे ऐसे करके इसे उठा भी सकता हूँ और इसे लूज कर दूंगा तो ये आराम से नीचे की तरफ हो जाएगा। और मैं इसे अभी उठाने वाला हूँ। जैसे कि आप देख रहे हो कि कैमरा ऊपर की तरफ जा रहा है, तो मैं अभी नहीं करने वाला क्योंकि बहुत रिस्क हो रहा है, क्योंकि ये बिस्तर की बहुत पास में खड़ा हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया है तो ज़रूर से एक लाइक कीजिए और उसी के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं टेक रिव्यूज़ और भी टेक्निकल बातें और बहुत सारी चीज़ों को साथ लिख के मैं इस चैनल में आता रहता हूँ। और एक लाइक ज़रूर करके जाना। इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।